देख रहे हैं गोला मोबाइल सर्विस। हमारे पास आया है ये टेक्नो का स्मार्टफोन। इसमें स्पीकर कनेक्ट करना है। तो मैंने इसकी पॉजिटिव सप्लाई इस वाले फ़ोन से डायरेक्ट इसके वाले प्लस पॉइंट के ऊपर लगा दी है और इसकी ग्राउंड सप्लाई आ रही है, तो मैंने वो लगाई नहीं है। अन्यथा आप इसकी ग्राउंड सप्लाई चार्जिंग पे या किसी अन्य ग्राउंड जगह से लगा सकते हैं। उसके बाद स्पीकर काम करता है। चलो इसको एक बार चेक करके देखते हैं। मुझे पकड़िए जल्दी।